हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मेस्ड अप। आई एम योर फ्रेंड शिखा। आई मेक वीडियोस रिलेटेड टू DIYs एंड होम डेकोर। टुडे आई एम शेयरिंग अ वेरी इजी DIY पेपर वेट, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। फॉर दिस आई एम टेकिंग अ स्टोन जिसे अच्छे से वॉश करके क्लीन कर लिया है मैंने। नाउ आई एम गिविंग अ बेस कोट ऑफ वाइट एक्रेलिक कलर। बेस कोट करने से हमारा डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से खिलकर आएगा। लेट इट ड्राई। सेकेंड कोट आई एम डूइंग ऑफ रेड एक्रेलिक कलर। इसे भी हम अच्छे से करके सूखने के लिए छोड़ेंगे। हमारा सेकेंड कोट भी अच्छे से ड्राई हो गया है। यहाँ मैंने लिया है फैब्रिकल का मोल्डेड क्ले, जिससे कि हम अपना ऊपर का डिज़ाइनिंग करेंगे। रेजिन और हार्डनर को इक्वल क्वांटिटी में लेकर मैंने अच्छे से नीड कर लिया है। नाउ आई एम यूजिंग बेबी पाउडर ताकि ये मेरी सरफेस पे स्टिक ना हो। इसे नीड करने के बाद अब हम इसे रोल आउट करेंगे। इसके लिए मैंने एक ओल्ड रोलिंग पिन लिया है। आप कोई भी सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। कटर की हेल्प से मैंने यहाँ लीफ शेप कट कर लिया है और उसके एजेस को थोड़ा सा स्मूथ आउट कर लिया है। अब ब्रश टिप एंड सलाई, यहाँ पे मैं कुछ पैटर्न्स ड्रॉ कर रही हूँ। आई हैव मेड दीज लीव्स को एक बार हम अरेंज करके देख लेंगे। फॉर स्टिकिंग हम यहाँ फेविकॉल यूज कर रहे हैं और लीव्स को हम अच्छे से स्टिक कर लेंगे। Placing them at the right place. की कैप की हेल्प से मैंने एक सर्कल कट किया है जिसे हम स्ट्रॉबेरी की टिप पर लगाएंगे। छोटे क्ले पीसेस को रोल आउट करके मैंने यहाँ स्ट्रॉबेरी का फ्लावर बनाया है। क्ले को अच्छे से ड्राई आउट होने के बाद अब हम अपना नेक्स्ट स्टेप करेंगे, जो है कलरिंग। यहाँ पे मैंने ग्रीन एक्रेलिक कलर यूज़ किया है। सारे लीव्स को हम इसी से कलर करेंगे। आफ्टर कलरिंग द लीव्स मैंने यहाँ डार्क ग्रीन कलर से थोड़ी सी डिटेलिंग की है। फ्लावर पेटल्स आई हैव यूज्ड वाइट एक्रेलिक कलर। डिटेलिंग के लिए मैंने यहाँ ब्लैक कलर से स्ट्रॉबेरी के सीड्स बनाए हैं। डू सम हाईलाइट विथ वाइट कलर। फॉर फ्लावर डिटेलिंग आई एम यूजिंग येलो कलर। अच्छे से सूख जाने दें और बस हमारा पेपर वेट रेडी है। विथ क्लियर वुड वार्निश मेक अ थिन लेयर ऑफ वुड वार्निश एंड वंस इट इज ड्राइड इट्स रेडी टू यूज। आई होप यू लाइक द वीडियो। प्लीज हिट द लाइक बटन एंड डू सब्सक्राइब फॉर मोर सच वीडियोज। नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, टेक केयर।